Hello students, welcome to yet another video on examination. So here we will talk about something related to the telecommunication which has happened recently. So before starting the lecture, again we'll start with questions. From questions se start karenge. Try to answer this question. Now this is the second question. Okay, so now let's understand what has the mean about this telecommunication. So telecom sector mein kya ho raha tha ki that is there is a lots of stress assets which are emerging. Stress assets basically ki unka loan default ho raha tha. Credit bank mein jo bhi telecom ko loan diya tha wo default ho rahe the. To unko deal karne ke liye ek inter-ministerial group banaya gaya which has given the few recommendations. Okay, so that they can be tackled. Now us group ko recommendation usne January mein kabhi diya hoga lekin usko implement उसको माना कैबिनेट ने in the month of March, so that's why it's an important. So what is the old thing, what is the new thing, that will be able to understand. One is the installation period of the paying liability, period for paying the liability of the auction. What does that mean? कि जैसे जब भी आप auction करा spectrum का, में frequency band रहते हैं, okay? तो उसको auction करते हैं, तो जब government को हम promise करते हैं कि we will give you this much of a money against those spectrums. Okay, again those frequency band, which is spectrum bolte hain. Okay, so now earlier there was the thing that those whatever the installment was there, that has to be paid within 10 installments. Now, as per their recommendation, which has been agreed by the cabinet as well, it has increased that all the spectrum related payment, auction related payment can be done in 16 installments. So, isko dekh sakte hain ki telecommunication companies ko kafi rahat milegi, that they will be ease out now. Now next is overall spectrum cap. Earlier there was an overall spectrum cap was 25%. कि जितने भी हमारे frequency bands होंगे उसमें 25% would be the overall. Overall का मतलब कि इंडिया में जो है 23 circles हैं telecommunication के, उनमें सभी में मिला के 25% से ज़्यादा आपकी spectrum के ऊपर 25% से ज़्यादा आप spectrum के मालिक नहीं बन सकते हैं. You cannot auction more than 25%. Now it has increased to 35%. Okay, तो इससे फायदा होगा जैसे कि recently जैसे Vodafone और Idea का merge होना है, तो अगर वो merge होते हैं तो of course their spectrum cap, they will breach their old spectrum cap. तो old spectrum cap उनका breach हो जाएगा 25%. But now if this has come into the picture, this has been there, तो अब वो spectrum cap breach नहीं होगा. Similarly for the Reliance Jio, जो कि अपने छोटे भाई का telecommunication network लेना चाहता है, तो उसमें भी spectrum breach अब नहीं होगा. Okay. क्योंकि ये लिमिट 25% से 35% बढ़ा दी गई है. नाउ नेक्स्ट इज इंट्रा बैंड कैप. ओके, सो विद इन द बैंड देयर इज एन कैप व्हिच इज बीइंग देयर, दैट इज 50% इज देयर. ओके, सो दैट इज देयर इज अ वेरियस बैंड आर डिफाइंड, लाइक 1 गीगाहर्ट्ज़ का बैंड, 980 से 900 मेगाहर्ट्ज़ का बैंड. इस तरह से बैंड होगा तो हर एक बैंड में 50% से ज्यादा ओनरशिप नहीं हो सकता एक कंपनी का. Earlier 35% 25 था overall, 50% एक band के अंदर था, but now it has been removed. So now you can have any amount of intra-band frequency, no matter how much, 100% भी हो सकता है. Okay, but overall taking all, for example 700 से 800 के बीच में 100% उनका रहेगा, लेकिन आपका जितना भी जो भी frequency bands हैं various, total मिला के आपका 35% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए. Okay, so next is spectrum cap इन सब 1 गीगाहर्ट्ज़. सब 1 गीगाहर्ट्ज़ बेसिकली एक 700 मेगाहर्ट्ज़, 800 मेगाहर्ट्ज़, जो कि 1 गीगाहर्ट्ज़ से कम है. अर्लियर ऐसा कुछ नहीं था, अर्लियर तो कुछ इंट्रा बैंड ही 500% का था, 50% का था. तो 1 गीगाहर्ट्ज़ में भी 50% टाइप का रहेगा बैंड कैप में. ओके, सो नाउ पहले कोई स्पेसिफिकली 1 गीगाहर्ट्ज़, बिलो 1 गीगाहर्ट्ज़ के लिए कुछ नहीं था, बट नाउ दे हैव इंट्रोड्यूस 50% शुड बी कैप फॉर सब 1 गीगाहर्ट्ज़. ओके, सो दिस इज व्हाट इज द रिकमेंडेशन बाई इंटरनल मिनिस्ट्री ग्रुप. और भी थी, बट ये एग्री कर लिया कैबिनेट ने. फर्दर न्यू स्पेक्ट्रम कैप कैन बी लेविड. ओके, नया कैप रिविजिट किया जा सकता है आफ्टर द फाइनल एक्ट ऑफ द वर्ल्ड रेडियो कम्युनिकेशन कॉन्फ्रेंस 2019. ओके, सो अब एक क्वेश्चन बनेगा कि वर्ल्ड रेडियो कॉन्फ्रेंस कब होगी, 2019 में. उसके में जो डिसाइड होता है, तो उसके हिसाब से कैप को कम या ज़्यादा किया जा सकता है. WRCF ग्लोबल कन्वेंशन विच रिव्यू द रेगुलेशन एंड इंटरनेशनल पैक्ट अराउंड स्पेक्ट्रम्स. ओके, तो ग्लोबल कन्वेंशन है WRC. सो नाउ आफ्टर रीडिंग दिस यू शुड आंसर दिस क्वेश्चन. ओके, एक स्लाइड में काफ़ी कुछ है,
इन टेलीकॉम पॉलिसी एस यू सी इज यूज मैनी टाइम वैसे इज द स्पेक्ट्रम यूजेस चार्ज, जो इंस्टॉलमेंट आप इंक्रीज करो स्पेक्ट्रम यूजेस चार्जेस के लिए ही आप पे कर रहे हो कि जो 10 से 16 बना दिया गया है. ओके सो नाउ नेक्स्ट इज दिस इज सी स्टैंड फॉर चार्जेस. नेक्स्ट इज लुकिंग एट द स्ट्रेस्ड एसेट इन टेलीकॉम सेक्टर इंटर मिनिस्टर ग्रुप हैज गिवन सम रिकमेंडेशन विच ऑफ दिस इज नॉट द रिकमेंडेशन. इंस्टॉलमेंट पीरियड ऑफ द पेइंग लाइबिलिटी ऑफ ऑक्शन हैज इंक्रीज फॉर 10 to 16. ये दिस हैज बीन इंक्रीज बट दिस इज नॉट माई आंसर. वाई? बिकॉज इट इज आस्किंग की विच इज नॉट द रिकमेंडेशन. स्क्रैप द इंट्रा बैंड एंड इंट्रोड्यूस द कैप ऑफ 50% इन सब 1 GHz. येस वेरी मच बट अवर ऑप्शन इज इनकरेक्ट. आपको चाहिए तो ये नहीं रहेगा. कैप द ओवरऑल स्पेक्ट्रम कैप टू 25%. नो दिस हैज बीन इंक्रीज टू 35%. दिस वुड बी माई आंसर. तो क्योंकि ये दिस इज एन इनकरेक्ट स्टेटमेंट आई हैव टू फाइंड द नॉट रिकमेंडेशन. ओके सो आंसर वुड बी ओनली 3rd. ओके सो दिस इज अबाउट द टेलीकॉम दिस स्पेक्ट्रम इंटर मिनिस्टर ग्रुप recommendation on the for the telecom sector.